ये रेफ्रिजरेटर सॉल्व कर देता है 5 ऑफ द बिगेस्ट प्रॉब्लम जो हम सब फेस करते हैं विद आवर रेफ्रिजरेटर्स। आइए मैं आपको दिखाता हूं। ये सैमसंग का Bespoke AI डबल डोर रेफ्रिजरेटर। सबसे पहले हाई इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन, सॉल्ट, इसमें AI एनर्जी मोड है, एनालाइज करता है यूजेज पैटर्न्स, ऑप्टिमाइज करता है और रिड्यूस करता है पावर कंजम्पशन बाय अप टू 10%। नंबर 2, फ्रिज में कोई खराबी आ जाए, आपको पता ही नहीं आपने नेक्स्ट क्या करना है, सॉल्व। ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करता है एंड प्रोवाइड्स यू द एक्चुअल सॉल्यूशन, और आपको लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट भी मिल जाते हैं विद न्यू फीचर्स एडेड ऑन। नंबर 3, स्पेस प्रॉब्लम टू स्टोर मोर फूड आइटम, सॉल्व। लार्ज कैपेसिटी है, 5 कन्वर्टेबल मोड्स हैं, आप कन्वर्ट कर दीजिए फ्रीजर ऑल्सो इनटू एन एक्स्ट्रा फ्रिज। नंबर 4, ओडर मिक्सिंग हो जाती है। इमेजिन करो यू हैव फिश इन योर फ्रीजर, बाकी जितनी डिशेज इन द फ्रिज है उसमें भी स्मेल आनी शुरू हो जाती है ऑफ द फिश, सॉल्व। ट्विन कूलिंग प्लस टेक्नोलॉजी है, 2 इंडिपेंडेंट इवेपोरेटर्स एंड फैंस हैं लोकेटेड इन द फ्रीजर एंड फ्रिज, ये प्रिवेंट करते हैं ओडर्स फ्रॉम मिक्सिंग विद ईच अदर। 5, रेफ्रिजरेटर और फूड जो है स्टार्ट्स टू स्मेल बैड आफ्टर अ फ्यू डेज, सॉल्व। एक्टिव फ्रेश फिल्टर प्लस है, किल्स अप टू 99.9% बैक्टीरिया एंड कीप्स द फ्रिज हाइजीनिक। बहुत सारे और रेवोल्यूशनरी फीचर्स है, वाईफाई इनेबल्ड है, कंट्रोल करो एवरीथिंग विद द स्मार्ट थिंग ऐप, टेम्परेचर, कूलिंग मोड, सेंड्स यू नोटिफिकेशंस, प्रीमियम ग्लास फिनिश है, फ्लैट डिजाइन है, comes with an incredible 20-year compressor warranty। क्या आपका रेफ्रिजरेटर इतना स्मार्ट